भारत के 3 सबसे शक्तिशाली ट्रेन के इंजन। ये इंजन इतने शक्तिशाली है कि ये भारत के नहीं बल्कि पूरी दुनिया के पावरफुल इंजन में गिने जाते हैं। चलिए जानते हैं। इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर आता है वैग 9। ये एक इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव है जिसमें 6120 हॉर्स पावर की शक्ति है, जो कि 4500 टन के वजन के साथ 120 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से पटरियों पर दौड़ सकता है। दूसरे नंबर पर आता है वैग C3। ये 2 यूनिट डीजल इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव है जिसमें 10,000 हॉर्स पावर की शक्ति है, जो पटरियों पर 5500 टन के वजन के साथ 120 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से दौड़ सकता है। इस लिस्ट में पहले नंबर पर आता है भारत का ही नहीं बल्कि दुनिया का